दोस्तों अगर ओप्पो का फ़ोन खरीद रहे हो, आप खरीदने जा रहे हो ना, तो ये ओप्पो का A17 है भाई, बिल्कुल मत लेना। और मैंने और भी मॉडल्स बता रखे हैं, ये काफ़ी टेढ़े हो रहे हैं, जेब में रखे रखे टेढ़े हो रहे हैं भाई, इनको बिल्कुल मत खरीदना। ये 1 महीना हुआ है कस्टमर को लिए हुए, और ये अभी किसी दुकान से बीच का फ्रेम चेंज करा के आया है, इसका क्रोम बीच का, वो भी प्लास्टिक का ही आ रहा है। लोकल वाला तो प्लास्टिक का ही है, और जो साथ दे रहे हैं कंपनी वाले, वो मैंने आपको एक वीडियो में बता भी दिया है कि वो स्टील का बना हुआ है। मतलब स्टील की पत्ती जैसे कैन होती है ना पीने वाली, कोक की जो कैन होती है ना, उस मटेरियल का बना हुआ भाई वो क्रोम, इतना हल्का, और जेब में रखते ही वो टेढ़ा हो रहा है। और सर्विस सेंटर जाते हो, सर्विस सेंटर वाले भाई साहब वापस कर देते हैं। मैंने कई बंदों को सर्विस सेंटर भेजा, वहाँ पे जाके कहते हैं भाई टेढ़ा होने की हमारी कोई गारंटी नहीं है। भाई इनको खरीदना बंद करो, जब इनकी अकल ठिकाने आएगी। देखो ओप्पो के सारे फ़ोन टेढ़े हो रहे हैं, जो भी नई सीरीज़ का आ रहा है ना, आपको जितना हल्का ये बताते हैं कि 180 ग्राम का है, 190 ग्राम का है, इसी तरीके से आपको मैनिपुलेट करते हैं। भाई इन चीज़ों को बिल्कुल मत खरीदना। देखो ये है ओप्पो का A17, ठीक है। इन फ़ोनों को खरीदना बंद करो, ये टेढ़े हो रहे हैं भाई, बहुत हल्के हैं ये। फिर ये सीधा करने के चक्कर में भाई डिस्प्ले भी टूट सकती है फिर आपकी, है ना। और ये देखो अब इसकी है ना, देखो डिस्प्ले पे यहाँ से देखो लाइट नज़र आएगी, देखो यहाँ से गैप में लाइट नज़र आ रही है ना, ये क्रोम चेंज करवा के आया है कल कस्टमर। डिस्प्ले निकाली इसकी, क्रोम सीधा किया, उसके बाद इसको फ़ोन दे दिया, मगर फिर भी ये टेढ़ा है क्रोम डालने के बाद। क्रोम जो मार्केट में आता है ना भाई, ओरिजिनल नहीं आता, वो प्लास्टिक का ही आता है, लोकल घटिया क्वालिटी का। तो ये जो फ़ोन है ना, इनमें अपने पैसे मत बर्बाद करो भाई, बिल्कुल बर्बाद मत करो अपने पैसे। आपके पैसे बड़ी मेहनत से कमाए हुए पैसे होते हैं, कोई बंदा सोच समझ के पैसे लेता है, जोड़ जोड़ के पैसे लेता है। यूट्यूबर जो होते हैं ना यार, ये चीज़ें बताते नहीं है क्या नाश होने वाला है ये फ़ोन खरीदने के बाद। झूठ बोल के इसमें ये दे रखा है, वो दे रखा है, ये ले लो, वो ले लो, ये GB रैम और वो GB रैम और फलाना ढिमकाना, पता नहीं क्या क्या बता देंगे। तो और प्रोसेसर के बारे में ऐसी चमका के बताएंगे कि हीलियो G35। भाई जब टेढ़ा ही फ़ोन होगा तो फिर बंदे का मनी कहाँ ठुकेगा मोबाइल फ़ोन में। मान लो अगर कहीं आप रिश्तेदारी में जाओ, शादी में जाओ, वहाँ पे भाई आप निकालो फ़ोन और ये निकलेगा टेढ़ा सा, तो भाई कितना बुरा लगेगा दूसरे के सामने फ़ोन निकालते हो। और दूसरा बंदा भी क्या देगा, भाई क्या ले रखा, भाई से ठीक क्यों नहीं करवा लेता, 4 GB रैम दे रखी है। तो ओप्पो का ये जो वर्जन है ना, ओप्पो A17 है। ऐसे ही मैंने आपको Y16 भी बताया है अभी पिछली वीडियो में, देखना आप। तो इन फ़ोनों को मत खरीदना, देखो कितने टेढ़े हो रखे हैं ये, है ना। नाव बनी पड़ी है इनकी भाई साहब, इन्हें मत खरीदना बिल्कुल भी। मैं कई बार कह चुका हूँ, इन्हें मत खरीदना, मुझे कुछ नहीं चाहिए इनसे, ठीक है। यहाँ पे कस्टमर बाहर खड़ा है, इसलिए मैं ज़्यादा नहीं इसके बारे में बोलूँगा। लेवल से ज़्यादा ही टेढ़ा है, मतलब क्रोम है ना, ओरिजिनल डलवाओ, इसमें लोकल क्रोम डाल दिया किसी ने, और वो डलेगा सर्विस सेंटर में, सर्विस सेंटर से डलवा लो। नहीं बात बनेगा वहाँ, अगर अच्छा बोलूँगा देने के लिए, वहाँ तो एक से एक बैठे हैं। हाँ, एक खड़े भी या पूरे भी। अच्छा एक बार वो देखिए ना, इसका आवाज़ नहीं आ रहा, फ़ोन करके देखो एक बार, कहीं हो सकता है ये बदल दो एक बार। क्या दिक्कत आ रही है आवाज़ में, बताओ। आप जो बोलोगे मैं नहीं सुनूंगा, मेरा वाला आवाज़ आ रही है, जब उससे खोला ना तभी से गड़बड़ हो रहा है। मैं 1 मिनट में देखता हूँ, 1 मिनट कहाँ गया। पोस्टपेड संबंधित जानकारी के लिए। अच्छा लाउड स्पीकर में आवाज़ आ रही है, नॉर्मल में आवाज़ नहीं आ रही है। स्पीकर और इसका ख़राब कर दिया भाई बंदा, खराब कर दिया। नातिन से क्या मैं बात करूं, मेरे को जया, मैं ऐसा आदमी हूँ यार, बकस्ता नहीं हूँ, लेकिन मैं अपने आप को कंट्रोल रखा हूँ। पैसे दे दिया मैंने 650 रुपये, आपसे क्या झूठ बोलना है। क्यों दिए, मैं वही तो कह रहा हूँ, क्यों दिए पैसे नहीं देने थे फिर उसको, कहते भाई वैसे ठीक तो करके दे, पहले तो ठीक था। लेबर था, मैंने उसके पास गया था, बोला ये दे दे, इसको ठीक कर देगा। फिर उसने बोला टेढ़ा मैं सीधा कर दूंगा, 400-500 रुपये खर्च होगा। मैंने कहा 300 तक मैं कर दूंगा, आप पहले करो। जब वो करके देखा था ऐसे कैसे, मैंने कहा सुन इधर, इसका वो अब क्या करेगा, बोला क्रोम चेंज कर दूंगा। तो मैंने बोला यार क्रोम चेंज करेगा तो फिर कितना खर्चा होगा, बोला यार 600 रुपये खर्चा होगा। तो मैंने बोला 300 रुपये तो तुम्हें दे ही रखा हूँ, 300 और दे दूँगा, उसको क्रोम चेंज कर दे। क्रोम जब चेंज कर दिया, पूरा दिन भी लगा दिया, टाइम भी ख़राब कर दिया मेरा, 650 दे दिया उसको, तभी बात नहीं बना। अगले घंटा के बाद फ़ोन जब करता हूँ तो स्पीकर बंद हो गया। अब जाकर उसको बोला देखता हूँ अब क्या मैं बोलूँ उसको, इसीलिए मैं कुछ नहीं बोला। मैंने जा यार अब बेकार दे दिया उसको, अब जो दे दिया जो हो गया, अब क्या करें। अब वो क्या कह रहा है मेरे से मालूम है, आपको बता रहा हूँ, पिछला वाला बॉडी हटा चेंज करा दो। बॉडी तो उसी को बोलता है, ये बाहर की जो होती है बॉडी होती है, बीच में जो होता है ये क्रोम होता है, बीच वाला, उसे हड्डी भी बोलते हैं। अच्छा हाँ, वो चेंज करी है उसने। मैं तो कहता हूँ ना उसका किया, वो प्लास्टिक डाल रखा है, वो कामयाब नहीं है। इसलिए तो बार बार ऐसे लचक होता रहेगा, बार बार किस दिन डिस्प्ले टूट जाएगी तुम्हारी। उससे स्पीकर डलवा लो बस, बाकी सीधा नहीं होगा ये। मैंने तुम्हें एक चीज़ बता दी, तुम ले जाओ इसे सर्विस सेंटर, यहाँ मत दो इन पे किसी पे भी, वो भी इतने पैसे लेंगे, वो पैसे लेंगे फ्री में नहीं करेंगे सर्विस सेंटर वाले। मेरे पास आते हैं काफ़ी बंदे ऐसे टेढ़े मोबाइल लेके, नए फ़ोन। कहाँ है? नेट पे सर्च मार लेना, गूगल पे सर्च मारो, अपने एड्रेस के हिसाब से आ जाएगा। स्पीकर ख़राब है ये वाला भाई, देखो अब मैं खोलूँगा तो वही बात हो जाएगी, वो कह देगा कि यार किसी ने खोल दिया, उसने निकाल लिया होगा, ये काम मैं करता नहीं। कह रहा हूँ इसको चेंज करना पड़ेगा या खोल के थोड़ा साफ कर दो, हो सकता है नहीं, साफ जब होता है जब कम आवाज़ आ रही हो, इसमें तो बिल्कुल भी नहीं आ रही। तो या तो स्पीकर का पत्ता कट गया, अच्छा, या फिर स्पीकर चेंज कर दिया उसने। ये काम तो आजकल चल रहा है ना,
बहुत बढ़िया। देने से भी काम नहीं चलेगा, वहाँ तो हर एक से खिलाड़ी बैठा हुआ कर देगा। नाश करके दे देंगे हाथ में। सर्विस सेंटर देना बस, क्यों टेंशन ले रहे हो इतनी। वहाँ ये स्पीकर इस यहाँ भी तो स्पीकर में आवाज़ नहीं आ रही, फिर तुम्हारे रिंगर में भी नहीं आएगी वहाँ जाओगे तो। वहाँ तो एक से एक खिलाड़ी बैठे हैं भाई। हाँ ये तो वहाँ का काल वो काल है। क्रोम ओरिजिनल नहीं होगा, क्रोम ओरिजिनल नहीं है, लोकल क्रोम है। कल कर दिया इसलिए फिनिशिंग नहीं आया। हाँ, हल्का वाला वो। A few moments later. अब देखिए जो जैसे कि आपको पॉपअप कैमरे वाला फ़ोन इनका वीवो का, इसका क्रोम बड़ा अच्छा दे रखा है। ये जो क्रोम है ये मेटल का क्रोम है, बीच वाला जो है ना मेटल होता है ये। तो अब जो फ़ोन आने लगे हैं ना वो सिर्फ ये है कि बस उसकी तारीफ़ें करवा के मोबाइल फ़ोन की वो बेचे जा रहे हैं। तो आप भी ऐसों के झांसे में ना आए, मोबाइल फ़ोन ज़्यादा हल्का है तो ज़्यादा बेस्ट होगा, ऐसा नहीं है भाई। वो जो टाइटेनियम बॉडी वाला जो फ़ोन निकला है ना वो महंगे फ़ोन होते हैं भाई, और वो जो टाइटेनियम होती है ना वो मुड़ती नहीं है, वो बहुत कम चांसेस होते हैं उसके बैंड होने के, और होती वो भी है मगर ज़्यादा जोर से की जाए जब मजबूत भी होती है, हल्की भी होती है। तो ये आपको क्या लगता है 10-12 हज़ार रुपये में टाइटेनियम दे देंगे? नहीं, ऐसा नहीं है भाई। इससे अच्छा तो फिर वो मोटरोला के सेट में कहना चाहूँगा कि मोटरोला के सेट ले लो। अगर 10-12 हज़ार का आपका बजट है ना तो आप ये वीवो के A17 था ये, और Y16 मैंने आपको दिखाया है, 13 दिखाया है, जो हल्के हल्के फ़ोन आ रहे हैं इन्हें मत खरीदो भाई, अपने पैसे वेस्ट मत करो। मैं नहीं चाहता आपका पैसा वेस्ट हो, क्योंकि फिर आपने सुना ही अभी इसके मुँह से सुन लिया, मेरा कस्टमर चला गया, अब कस्टमर के मुँह से सुना कि ये 600-650 रुपये दिया आया है दुकान पे, और फिर भी इसका काम नहीं हुआ, और इसका स्पीकर भी निकाल लिया। ये तो देखो आजकल एक आम बात हो गई है, मामूली सी बात है कि किसी को भी आप फ़ोन ठीक करने देते हो तो बहुत कम होते हैं, 50% लोग ऐसे होते हैं जो भाई साहब आप फ़ोन ठीक कराने जाओगे तो आपका एक सामान पक्का निकाल लेगा कि अगली बार आओगे दोबारा पैसे फिर ले लेंगे। भाई मेरी गारंटी थोड़ी थी, आपको कुछ ना कुछ कह के वो आपसे पैसे ले लेगा। ये बस एक धोखाधड़ी वाला बिजनेस चलाओ, मगर आप तो समझदार बनो, वीडियोस देखते रहो, चैनल को सब्सक्राइब करके रखना। आपको बहुत काम की बातें बताया करूँगा, और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।